So hello guys, welcome to my channel. Please सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आने के लिए। ये हम जहाँ काम करते हैं NICU है, मतलब न्यूनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट, जहाँ बच्चा पैदा होने के बाद से ही 1 महीना तक बच्चे को इधर रखा जाता है और ट्रीटमेंट चलता है इधर। तो हम दिखाएंगे हमारा NICU के अंदर, हम दिखाएंगे। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। चलो चलते हैं। इधर हम लोगों को सॉरी चप्पल रहता है और इधर फ्रंट रहता है। ये पहन के ही अंदर जाना पड़ता है और मैं तो पहले से ही पहन लिया हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। इधर हैंड वॉश होता है, हैंड वॉश करके ही जाना पड़ता है। चलते हैं अंदर। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। आप लोग देखते रहिए और प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मजा नहीं आ रहा है। ये हम आ गए हैं NICU के अंदर। तो देखते हैं फर्स्ट क्या है। फर्स्ट है हमारा एक्सरे मशीन, जो अगर इमरजेंसी में कोई बच्चा आता है, अगर रेस्पिरेटरी का कोई प्रॉब्लम होता है तो तुरंत ही आइडेंटिफाई करने के लिए पहले अंदर ही हम लोग एक्सरे करवा लेते हैं। उसके बाद देखते हैं इधर हम लोग का स्टोर रूम है, फ्रिज है। स्टोर रूम में सामान वगैरह रखा हुआ है, जो सामान लगता है पूरा भरा हुआ है। देखते हैं आगे, कितना ज़बरदस्त लग रहा है। उधर हम लोग एक छोटा सा सिस्टर बैठा हुआ है और नहीं NICU में हम लोग का 3 गो वेंटिलेटर है, 3 गो CPAP मशीन है, जो बच्चे को रेस्पिरेटरी सपोर्ट के लिए रखा जाता है। यह वेंटिलेशन मशीन है, अभी बंद है। बच्चा रहेगा तो स्टार्ट रहेगा ना। तो अभी बच्चा जैसा नहीं है, क्योंकि हम लोग का NICU कुछ दिनों के लिए बंद था, इसलिए एडमिशन भी बंद था, इसलिए 2 दिन हुआ है एडमिशन स्टार्ट हुआ है। अभी 1 बच्चा है और एक नीचे सीजरियन हो रहा है। आएगा तो हम तब दिखाएंगे। यह है वार्मर है, अभी बच्चा सोया हुआ है।